यह सेकंड पार्ट है। इसका फर्स्ट पार्ट हमारे चैनल पर जाकर देख ले। चिंटी का सपना था अपना एक छोटा सा घर, एक ऐसा घर जहां बारिश में भीगना न पड़े, सर्दियों में ठिठुरना न पड़े। पर किस्मत हर किसी की दोस्त नहीं होती। एक दिन गांव में तेज तूफान आया, कई पेड़ गिर गए, घर टूट गए। चिंकी जिस पुराने बर्तन वाले डब्बे में सोती थी वह भी उड़ गया। चिंकी बारिश में भीगी, ठंडी हवा में कांपती रही। किसी ने उसे भीतर नहीं बुलाया, सब अपने अपने घरों में व्यस्त थे। अगले दिन जब सूरज निकला, गांव के बच्चे मंदिर के पास खेलने गए। वहां एक कोने में भीगी हुई, थकी हुई चिंकी चुपचाप पड़ी थी। उसकी आंखें बंद थीं। उसकी बगल में एक कागज का पुराना टुकड़ा पड़ा था। बच्चों ने कभी उसे दिया था खेलने के लिए। उस पर उसने अपने पंजे से बस एक रेखा खींची थी, शायद अपना घर बनाने का सपना। चिंकी के लिए एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।